हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय ब्लॉग। आज मैं आपको अपना कीबोर्ड दिखाने वाली हूँ जिसमें मैं टाइपिंग प्रैक्टिस और पढ़ाई में भी इस्तेमाल करती हूँ। तो ये रहा मेरा कीबोर्ड। इससे मैं टाइपिंग करती हूँ और रोज़ प्रैक्टिस करती हूँ। मेरा कीबोर्ड ब्लूटूथ से कनेक्ट होता है और इसे मैं अपने टैबलेट से कनेक्ट करके चलाती हूँ और आपको दिखाती हूँ। तो मैं कनेक्ट करने जा रही हूँ। ये प्रोसेस मैंने चालू कर दिया है। एक कनेक्टेड का चालू करेंगे ऑफ, क्योंकि कीबोर्ड ऑफ रहेगा तभी तो कनेक्ट होगा। ये हमारा कीबोर्ड अब कनेक्ट हो चुका है और मैं टाइपिंग के लिए मैं टाइपिंग टेस्टर वाले ऐप का यूज़ करती हूँ और ये कनेक्ट हो चुका है। तो मेरे पास माउस भी है और मैं माउस से उसे चला के आपको दिखाऊंगी। तो यहाँ पे पहले अपना नेम इंटर करना होता है और मैंने अपना नाम इंटर कर रही हूँ। 5 मिनट तक चलाएंगे हम। तो चलिए टाइपिंग स्टार्ट करते हैं। वैसे टाइपिंग स्पीड तो मेरी भी अच्छी नहीं थी, बट कीबोर्ड आ जाने के बाद थोड़ी प्रैक्टिस के बाद अच्छा वो है ना कि प्रैक्टिस मेक यू परफेक्ट। तो हम प्रैक्टिस करेंगे तो ही तो परफेक्ट होंगे। तो टाइपिंग कंप्लीट हो चुकी है और मैंने 5 मिनट में 67 वर्ड सही टाइप किए हैं और 4 वर्ड रॉन्ग। और देखिए ये सब मैंने टाइप किया है। 94% एक्सेस भी है, पहले से तो बेटर है। तो आज था ये हमारा आज का टाइपिंग वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताएं।